स्वागत आहे आपल्या महाराष्ट्र मंत्र वृत्त वाहिनीवर आज आपण येथे आलो होतो निगडी पोलीस स्टेशन येथे निगडी निगडी मुस्लिम दफनभूमी कार्य करणाऱ्या तीन सुरक्षा रक्षक यांच्या यांच्या यांचे त्यांच्या ठेकेदाराकडून त्यांच्या ठेकेदाराकडून केलेल्या अपहारा प्रकरणी आणि फसवणुकी प्रकरणी तक्रार दाखल करण्यासाठी निगडी पोलीस स्टेशन येथे आले असता सहाय्यक पोलीस आयुक्त श्री हिरे यांची भेट घेतली असता त्यांनी कारवाई करण्याचे आश्वासन दिले जाणून घेऊया हे संपूर्ण प्रकरण काय आहे तते सुरक्षा रक्षक यांच्याशी आप। बोलू आपण बोलिए सर आपका नाम बताइए और आप आ, क्या आपके साथ में हुआ आप बताइए मेरा नाम मुस्तफा सैयद जाफर अली है और हम 10 साल से वहाँ सिक्योरिटी की ड्यूटी कर रहे हैं और ये आजर खान का ठेके ठीक केंद्र जो है चार साल से है वो हमारा गांवनु उसने खोलाया हमको मालूम भी नहीं है और हमारे एटीएम और पासबुक उसके पास है और उसका मोबाइल नंबर पे जब हमें पैसे का व्यवहार कर रहा क्या आपको इसके में कुछ पता नहीं था कि आपके सैलरी कितनी आती है और आपको कितना मिलता है हमको इसका पता नहीं था हम चार महीने का इसने हमारा पगार रोक कर रखा और हमको धमकी दे रहा की इस पर साइन करो ये लेटर पे नहीं तो पेमेंट नहीं दूंगा उसके तो बाद हमने नगर पालिका में जाके साहब से बात करे साहब ने बोले तुम्हारा कितना पेमेंट देता है और कैसे देता है हम बोले ग्यारह हजार पेमेंट दे रहा और बैंक से नहीं देता और चार चार महीने पेमेंट नहीं देता और जो भी आता है दो तो लेटर लेके, आ, लेके आता है और उस पर साइन करो नहीं तो पेमेंट नहीं दूंगा हमको धमकी दिया था तो आज जो निगड़ी पुलिस स्टेशन में यहाँ पर आए तकरार दाखिल करने तो आपका कैसा एक्सपीरियंस रहा क्या कहा हम सब लोगों से मिले उन्होंने तो वो तकरार लेने से मना कर रही तो हमारा काम नहीं हो कोर्ट का काम है कोर्ट में जा बोल पिस पी। पिस पी से हम मिले उन्होंने बोले सात दिन में हम उनकी पूरी इंक्वायरी करके गुना दाखिल हुआ तो हम गुना दा, उसका दाखिल करेंगे और कार्रवाई करेंगे आगे